अस्सलाम वालेकुम भाई। तो क्या हाल है? इंशाल्लाह खैरियत से हो। तो भाई आज मैं पार्ट 2 बना रहा हूँ जो बिजली वाले पंखे को डीसीएसी पंखे में कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं। बस आपसे गुजारिश ये है कि वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। तो भाई सबसे पहली बात है कि मैं ना पूरे 1 मंथ के बाद ये पार्ट 2 बना रहा हूँ, क्योंकि मेरे पास सर्किट नहीं था और काम में थोड़ा तंगी थी, तो मैंने सर्किट अपना लिया नहीं। तो मैं अभी एक और सर्किट लेके आया हूँ। ये डीसीएसी सर्किट है, ठीक है भाई। तो अभी मैं आपको ना ये चला के दिखाने वाला हूँ। बस आपसे गुजारिश यही है, जो होती है आपसे गुजारिश, कि मेरी वीडियो को लाइक लाजमी करना। और जो मेरी स्टैंड है वो भी आपको मैं दिखा देता हूँ। ये देखें, मैं भी खुद बिजली का काम करता हूँ, मेरी बिजली की शॉप है, ठीक है भाई। देख सकते हो, जहांगीर इलेक्ट्रिक। तो ये मेरा बिजली का काम है और मैं ना बातों का टाइम मिलता है तो कोशिश करता रहता हूँ कि कुछ नया बना के दिखाऊँ या कुछ ऐसा बना के दिखाऊँ। जैसे बातों का यूट्यूब पर बहुत चीज़ें होती हैं ना, जो कहते हैं यार ये आसान काम है, आप ऐसा कर लो, ऐसा ऐसा कर लो, ऐसा जुगाड़ लगा लो तो इंशाल्लाह आपका काम सही चलेगा, या कुछ ऐसा वैसा कर लो। तो भाई मैं ऐसी सलाह आपको नहीं देता, मैं वो यही सलाह दूंगा, आप पहले देखो समझो कि ये हो सकता है या नहीं हो सकता। तो अभी मैंने ये डीसीएसी पंखा तैयार किया था, मैंने भी यूट्यूब पर देखा था। तो अभी मैं क्या कर रहा हूँ, इसको चलाऊँगा और आपको दिखाऊँगा चलता है नहीं चलता। पूरा 1 मंथ हो गया है भाई, देख लो। 1 मंथ में बाद पार्ट 2 बना रहा हूँ मैं, ठीक है भाई। सबसे पहले आपने क्या करना है, रेड को रेड में लगाना है और ब्लैक को ब्लैक में लगाना है आपने। और जो येलो है ना उसको आपने ब्लू में लगाना है। बाज़ों का ऐसे कनेक्शन करने से ना भाई अक्सर ना पंखा उल्टा चलने लगता है। तो उसका भी बेहतरीन इलाज यही है कि आपने ना ब्लैक को ब्लैक में ही रहने देना है। जो लाल है ना उसको आपने ना येलो की जगह पे लगाना है, जो येलो है उसको आपने लाल की जगह पे लगाना है। इस ब्लैक को रहने देना है आपने। ये दो तारें आपने चेंज कर लेनी है, ये इधर लगा देने, ये इधर लगा देनी। इस हिसाब से फिर आपका पंखा फिर से सीधा चलने लगेगा, ठीक है भाई। तो अभी हम इसको चेक करते हैं। तो ये भाई कोई पुराने मॉडल का सर्किट है, देख सकते हो, अलग-अलग है, वाईफाई सिंगुलर में। तो मैंने कहा आपको दिखाता है। चलो, बिजली पे भी चलता है, स्टेट पे भी चलता है। तो इसमें सर्किट में इन अक्सर सर्किट में मसला ये होता है कि ना, ये देख रहे हो मैंने टांके लगाए हुए हैं, तो नहीं तो यहाँ पर केबल लगती है, ठीक है भाई। तो पहले इसमें भी केबल लगी हुई थी, केबल यहीं पड़ी होगी, मैं आपको दिखाऊंगा कि वो केबल, बल्कि केबल निकाल के इसमें लगाए, वो केबल जल जाती है अक्सर, उसकी वजह से सर्किट भी आपका जल सकता है। तो बेहतर यही होगा कि अगर आपका ख़राब हो जाए ना, मतलब घंटी बजाता है चलता नहीं, तो उसका यही मसला होता है कि इसकी केबल ख़राब हो गई है। आप या केबल तब्दील कर लें, लेकिन मैं आपको यही सलाह दूंगा, आपने ना इस तरह से टाँके लगा लें, बेहतर सलाह यही होगी आपके लिए। तो अभी इसको जल्दी जल्दी चेक करते हैं। टाइम की कमा पेशी है। टाइम की कमा पेशी इसलिए है क्योंकि ये जो पंखा मैंने आपको बताया था कि ये ना ग्राहक का पंखा है और ये लेने नहीं आ रहा, लेकिन वो आ गया, वो मांग रहा है पंखा। तो फ़िलहाल मैंने कहा खुद इसे चलाऊंगा, लेकिन अब ये पंखा ना आपको एक्सपेरिमेंट करने के बाद ना, ये फिर मैं पंखा खोल के ना, सारा सेटअप खोल के ये पंखा वापस करूँगा, क्योंकि ग्राहक की चीज़ है तो उसे ये तो नहीं कह सकते यार आपका पंखा कहीं चला गया, क्योंकि उन्होंने हमें दिया तो एतमाद करते हैं। तो इस चीज़ का आपने ख्याल रखना है, ठीक है भाई। तो अभी ये पंखा पहले हम वापस करेंगे, ये पहले चेक करेंगे चलता है या नहीं। अगर चलता है तो ठीक है, अगर नहीं चलता तो उसमें जो मसला होगा वो भी आपको मैं बताऊंगा, ठीक है भाई। तो अभी हमने ये, सबसे बड़ी बात ये होती है ये सर्किट उल्टी तार लगाने पर नहीं चलते, ठीक है भाई। तो अभी हमने इसका तार तब्दील करना है। नीचे से तार हिल रही है, ये देखो, ये इसकी लाइट जल रही है। असल में प्लेट पर दूसरा पंखा भी चल रहा है,
हो सकता है उसकी वजह से ऐसा कर रहा हूँ। थोड़ा सा चला तो है। तो ये देख रहे हो, ये हिल रहा है लेकिन चल नहीं रहा। तो ऐसा मसला इससे मैग्नेट दूर होने की वजह से होता है। तो वो भी मैं आपको दिखाता हूँ। देख रहे हो, तो अभी इसे हम खोलते हैं, फिर मैं आपको दिखाता हूँ इसमें क्या मसला है। तो भाई हमने देखा कि अभी ने हमने इसको चालू किया तो चालू नहीं हुआ। तो भाई इस चीज़ का मतलब ये है कि लाजमी नहीं है कि आप जितने जो पंखे बनाओगे वो चालू हो जाएं, क्योंकि इनमें साइज़ का मसला होता है, मोटर का मसला होता है। तो बेहतर ये है कि आप ना जुगाड़ ना लगाएं ऐसा। अगर आप जुगाड़ लगाते हैं तो ये खाली जो सर्किट रखा हुआ है 1700 का सर्किट है ये, ठीक है भाई। तो सर्किट के अलावा जो आपको इसमें अंदर से मोटर लेनी पड़ेगी, वो भी आपको ना आर्मेचर लेना पड़ेगा, वो भी महंगा आपको पड़ेगा। तो बेहतर ये 5000 में पंखा मिलता है, वही लें। अगर आप ऐसे जुगाड़ करते हैं तो मैं आपको दिखा देता हूँ कि इसमें क्या मसला है, वो आप ठीक कर लें तो आपका पंखा चल जाएगा। तो ये पीछे ये बिल्कुल ठीक है। अब मैं मसला जो है ना वो इसमें है। इसमें मसला क्या है, बिल्कुल ये ठीक लगे हुए हैं, लेकिन अभी मैं आपको दिखाता हूँ मसला क्या है इसमें। ये इसका मसला है भाई, देख रहे हो इसमें जो साइडों से ना, जो ये देख रहे हो ये इतनी सारी जगह बची हुई है, ये नहीं होनी चाहिए। ठीक है भाई, अगर आप पंखा लेते हो कोई भी तो पहले अपना ना पिच का साइज़ देख लेना है, उसके अलावा मैग्नेट भी देख लेना है, फिर आपने वो पंखा लेना है अगर कोई ख़राब लेते हो बनाने के लिए, एक्सपेरिमेंट के लिए। ठीक है भाई, तो इस चीज़ का आपने ख्याल करना है, कोई भी पंखा आपने नहीं लेना। ठीक है भाई, तो देख सकते हो इसका साइज़ का मसला है, क्योंकि ये मैग्नेट सही तरीके से काम नहीं कर रहा है, क्योंकि ये बहुत दूर हो चुका है मैग्नेट इससे, इसलिए ये वर्क नहीं कर रहा। तो बाकी हमारा पंखा चालू है, लेकिन क्या करें, गाहक की चीज़ है तो वापस तो देनी पड़ेगी ना। इसलिए अभी हम इसको खोलेंगे, इसके मैग्नेट निकालेंगे और ये चीज़ फिर ट्राई लगाएंगे। लेकिन अभी फ़िलहाल इसको खोल रहा हूँ मैं। ठीक है भाई, और किसी भी चीज़ की भाई मालूमात चाहिए हो तो आप मुझसे रब्ता कर सकते हो। ठीक है भाई, और हाँ, मेरी वीडियो को भाई लाइक लाजमी कर दिया करो, क्योंकि यार बहुत मेहनत लगती है। इस वक्त मेरे पास पैकेज नहीं है, मेरे भाई के पास पैकेज है, तो उसके पैकेज से मैंने ये वीडियो अपलोड करूँगा। ठीक है भाई, तो मेहनत मेहनत सारा काम मेहनत का है भाई। हम मेहनत करते हैं, हम सोचते हैं यार हमें कोई लाइक कर देगा, तो आप लाइक करोगे तो आपकी मेहरबानी होगी। ये मैग्नेट है ना, ये काम के हैं, ये अभी मैं रख दूँगा मैग्नेट भी। और ये अभी ये सर्किट भी हमारे पास है फ़िलहाल, पराई चीज़ है लेकिन है तो अपने पास। तो फ़िलहाल जो पुराना जिसका जो सामान है वही फिट कर रहा हूँ मैं। अब फिट करने का मकसद, दिखाने का मकसद ये है, अब ये देख रहे हो। तो भाई मैं आपको बता रहा था कि ये देख रहे हो, कम से कम इतना वाया होना चाहिए। अगर आप डीसी मैग्नेट में भी इतना होता है, बिजली वाले मैग्नेट में भी इतना होता है, जिसकी वजह से ना मोटर में पावर आती है और मोटर चलती है। अगर आप डीसी मतलब जुगाड़ लगाते हो तो इस चीज़ का आपने ख्याल रखना है। मैंने जो पंखा बनाया था उसमें वाया ज़्यादा था, जिसकी वजह से ना प्ले ज़्यादा थी, उसकी वजह से वो चला नहीं। तो यही चीज़ मैं आपको आखिर में बता रहा था। तो भाई हो सके तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना, और किसी भी चीज़ की आपको मालूमात चाहिए तो आप मुझसे पूछ सकते हो। जो अभी मैं वायरिंग कर रहा हूँ तो उसके ऊपर भी मैं वीडियो बनाऊँगा इंशाल्लाह, वो भी मैं डालूँगा। लेकिन आपको अगर किसी भी चीज़ की वायरिंग की, रिवायरिंग की, फार्मूले की,
किसी भी चीज़ की मालूमात चाहिए तो आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं या कमेंट्स में बता सकते हैं। ठीक है भाई, तो इंशाल्लाह अगली वीडियो में मिलेंगे। ओके भाई, अल्लाह हाफिज़। तो भाई आज की जो गर्मी है वही आपको दिखा देता हूँ। तो ऊपर पंखा चल रहा है, देख रहे हो, लेकिन गर्मी का क्या पूछते हो यार, इतनी गर्मी है जिसकी हद नहीं है। तो आप मुझे ना देखो, अगर गर्मी को देखो, मेरी मेहनत को देखो, तो मुझे लाइक लाजमी करना। अभी आपको मैं दिखाता हूँ पंखा।